हाँ जी फ्रेंड्स, तो किवें हो सारे। अज का व्लॉग अपना शुरू होंदा इत्थों। तो अज आप आए सीगे फिरोजपुर शहर। तो अज घरों दा रोटी खा के आए, तो हुण आप इत्थों ही खावांगे। आलू वाला पराठा खान लगे आप। हाँ जी, आलू वाला पराठा आ गया, तो बहुत टेस्टी है। हाँ जी, सो शहर का काम तो अपना सारा निबड़ गया, तो हुण थोड़े जे अपने को घट के पैसे। सो हुण आपां चलदे आं ATM ते उत्थों कढाउणे आ पैसे। तो फिर देखते हैं मोटरसाइकिल का काम भी थोड़ा जिहा आपां कराउणा, तो वो भी करावांगे फिर। हाँ जी, सो फाइनली हुण आपां पैसे कढ़ा लए आ, तो हुण आपां चलदे आं अग्गे नूं। हाँ जी, सो फाइनली आपां गए सी शहर तो फिरोजपुर, तुहानूं पता ही आ। तो उत्थों आपां आ गए हैं गर्मी बहुत ज़्यादा करके। तो आपां मोटरसाइकिल भी ठीक कराउणा सीगा, ते वाल भी कटाउणे सीगे। ते इसे करके आपां हजे जो ठंडा जो होगा शाम जी चलांगे हेयर कट कराउण। सो हुण आपां दोपहर के टाइम रैस्ट करते हैं उन्ना टाइम। हाँ जी, तो हुण मौसम ठंडा जिहा हो गया। हुण शाम के वज चुके 4:30 वज चुके आ। सो हुण आपां चलदे आं फिर हेयर कट कराउण। हाँ जी, तो हुण आपां चल पे आपां साधां वाले पिंड जाना हेयर कट कराउण। ते अज गर्मी भी बहुत ज़्यादा, गर्मी ते नाल पसीना तुसीं देख रहे किन्ना आ रहा। I'm good. हाँ जी, सो हुण आपां गोले वाले बाई गुरविंदर बाइक रिपेयर की शॉप ते आ चुके हाँ। तो हुण आपां कराउणे बाइक की रिपेयर पिंड गोले वाले। I'm good.
Young blood. Young blood. Young blood. Young blood. ਹਾਂਜੀ ਸੋ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਆ ਗਏ ਹਾਂ ਘਰ ਤੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੰਧੇਰਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਤੇ ਇਸੇ ਲਈ ਬਾਈਕ ਤੇ ਲੱਗਦਾ ਸੀਗਾ ਥੋੜਾ ਟਾਈਮ, ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂਗੇ ਆਪਾਂ ਕੱਲ ਨੂੰ। ਤੇ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਲੱਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਜ ਦਾ ਵਲੌਗ ਕਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਿਓ, ਤੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਓ, ਜੋ ਕਿ ਆਪਾਂ ਹੋਰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਵਲੌਗ ਬਣਾ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਸਕੀਏ। ਸੋ ਥੈਂਕ ਯੂ।